नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे एक ऐसे आयुर्वेदिक हर्ब के बारे में जो वायरल फीवर, सर्दी ज़ुकाम और इम्यूनिटी के लिए शक्तिशाली औषध मानी गई है। उसका नाम है गिलोय गुडुचि। ये होम्योपैथी में भी यूज़ होता है। उसका नाम है टिनोस्पोरा कार्डिफोलिया मदर टिंचर। आप चरक संहिता के बारे में जानते होंगे। ये 3000 साल पहले का आयुर्वेदिक ग्रंथ है। हमारे चरक ऋषि जी ने लिखा हुआ है कि गिलोय ऑल थ्री दोषास लाइक वात, पित्त, कफ को बैलेंस करती है और ये शरीर को मजबूती भी देती है। इसका प्रयोग फीवर में डाइजेशन ठीक करने के लिए किया जाता है। दूसरे ग्रंथ में उसका जिक्र किया हुआ है, सुश्रुत संहिता में। ये कफनाशक है, ब्लड प्यूरीफायर है और फीवर रिड्यूस करता है। और हम बात करेंगे की बेनिफिट्स के बारे में। वायरल फीवर के लिए ये गिलोय फास्ट रिकवरी का काम करती है। दूसरा, लीवर डिटॉक्स में ये डाइजेशन के, मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। WBC को बढ़ाती है, इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग बनाती है गिलोय। कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट में भी बहुत आराम देती है। स्ट्रेस और वीकनेस के बाद जल्दी से ठीक करना बीमारियों को बहुत फ़ायदेमंद करती है। और ये फास्ट रिकवरी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। आज के मॉडर्न साइंस में भी बहुत सारे रिसर्च हुए हैं। मॉडर्न स्टडीज़ ने भी इसका एंटीवायरल यूज़, इम्यूनोमोड्यूलेटरी यूज़, प्रॉपर्टी को अच्छी तरह प्रूफ किया है। ये एडॉप्टेजन हर्ब भी है। जान लेते हैं कि इसका यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। कफ, कोल्ड, फीवर इसमें ये ले सकते हैं। फास्ट रिकवरी के लिए हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका कैप्सूल भी मिलता है और जूस भी मिलता है। 10 ml जूस में थोड़ा सा पानी मिलाकर हम लोग दिन में 2 बार इसको ले सकते हैं। ये करेगा हमारा फास्ट रिकवरी का फार्मूला नंबर 1। अगर आपको बार बार सर्दी बुखार है, इम्यूनिटी बहुत लो है, तो अगर फास्ट रिकवरी करना है तो इसका यूज़ हम लोग कर सकते हैं। आयुर्वेद का अमृत, हर्बामृत नेचुरल्स, सेहत के लिए, आपके सेहत के लिए समर्पित। ऐसे ही ट्रस्टेड आयुर्वेदिक इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।